हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल एग्ज़ाम घर में। दोस्तों, जैसा कि स्टूडेंट बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे CBT 2 लेवल 5 और लेवल 2 का टाइपिंग का सिटी इंटीमेशन के लिए, जो कि अभी अभी रेलवे RRB दे चुका है। डिस्क्रिप्शन में मैं अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया हूँ, वहाँ पे जाइए और उस टेलीग्राम में आपको लिंक दिया गया है, वहाँ से आप क्लिक करके अपना सिटी इंटीमेशन चेक कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, एक कैंडिडेट का मैंने सिटी इंटीमेशन चेक किया है, जिसको मुजफ्फरपुर बिहार में सेंटर दिया हुआ है। 12 अगस्त को सेकेंड शिफ्ट में है, टाइपिंग है, देख लीजिए। 4 पाली में एग्ज़ाम हो रहा है, ठीक है, 4 शिफ्ट में, और चारों का यहाँ पे टाइम और डेट दिया गया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम चैनल का, जाइए और वहाँ से आप लोग अपना सिटी इंटीमेशन चेक कर लीजिए। और आप लोग टाइपिंग का अच्छा तैयारी कीजिए, कम से कम एरर मारने का कोशिश कीजिए। जय हिंद दोस्तों।